Very good afternoon, all of you. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. So, how are you all doing? Doing great, huh? Yes. So, how did you all spend your vacations? Anyone would like to share? You had a good share a break, huh? Yes, ma'am. I can share, Anika. Okay, Anika, please go ahead. Nice. Super duper. It was super duper nice. Okay. So, did anyone do something interesting? Ma'am, very interesting. Okay, so what did Anika do? Ma'am, I can do painting. Okay. And the reading storybooks. Okay. And play with my small brother. Okay. And chill. And ma'am, I ate jalebis and rolls. Okay, so you ate jalebis and rolls. All right. Ma'am? Yes? I spent my vacations, so all vacations in traveling. Wow. So where did you travel? Ma'am, many places. Okay. Would you like to share the places, the names? Okay. Right. So it means we all had a wonderful and a pleasant time with vacations and relaxing also, right? So now we begin. And ma, play with the family. You were building your play social with our health. Family. Okay, so most of you were building your social health, huh? By interacting with your family members, playing with them, going on vacations with them. So we all had a lovely social health time, I would say. Huh? Yes, we all are learning about social health. So see you. Yes, ma'am. Right. So we are practicing it also now. That's amazing. Okay. Now I'll mute you all. Okay. And we begin with today's session. You remember we had started with dining etiquettes in social health. Hum dining etiquettes ke baare mein seekh rahe the, right? Jisme we have learned how to lay a table. And the second part of it was that what dining etiquettes we should follow when we go to somebody's home or when we invite somebody, right? So when while we are having lunch together or while we are having dinner together. So what are dining etiquettes we should follow? No page number. You can read it in general from your book because it's not segregated that page. Aapke book mein do's and don'ts karke likha hoga for table manners. ओके सो हमने क्या अगर हम किसी के घर जाते हैं या कोई हमारे घर आता है तो हमें क्या टेबल मैनर्स फॉलो करने हैं अब आज हम उसका नेक्स्ट पार्ट करेंगे ठीक है दैट व्हेन वी गो आउट व्हेन वी गो टू सम रेस्टोरेंट देन व्हाट टेबल मैनर्स वी शुड फॉलो एनीवन वुड लाइक टू गेस बाय द वे कि क्या क्या फॉलो करने चाहिए एनीवन हु वुड लाइक टू गेस व्हाट टेबल मैनर्स वी शुड फॉलो व्हेन वी गो टू अ रेस्टोरेंट Okay, Nevedya? Yes. Ma'am, जब भी हम टेबल पे आते हैं और जब भी डिनर लग जाता है तो हमें डिनर पे ही फोकस करना चाहिए किसी और चीज में ध्यान नहीं लगाना चाहिए Okay. So we should pay attention to the food. Okay. Anika? Ma'am, we should be namkeen ma'am hame
जब भी हम खाना खाते हैं हमें अपने लिप्स पे नैपकिन रखना चाहिए. यस द नैपकिन. और जब भी हमें किसी से कोई चीज मांगनी होती है तो एक्सक्यूज मी बोल के कहना चाहिए. एक्सक्यूज मी, क्या आप हमें ये दे सकते हैं. सो प्लीज भी बोलना चाहिए ना, मैजिकल वर्ड्स इफ यू रिमेम्बर. प्लीज मे आई, थैंक यू. So when somebody passes you something, you should also say thank you, right? Right, Anika? Okay, Navya? Excuse me, पर जब हम होटल में जाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, हमें बड़े से आप या फिर एक्सक्यूज मी करके बात करनी चाहिए. कोई हमें कोई चीज दे तो हमें थैंक यू बोलना चाहिए और हमें वाकई रूल्स फॉलो करने चाहिए. Oh, all right. So we should say thank you, excuse me, and follow the rules. Right. Okay. Purvi? Ma'am, जब कोई पढ़ाता है तो हमें उससे आप करके बात करनी चाहिए. Okay. So we should be talking respectfully to the person. Okay. Right. So now from here, I'll proceed further. You all could think of a few points, yes. अब हम ना एक गेम से सॉर्ट आउट करेंगे, ठीक है? Now what that game is, on the screen I'll flash, या तो one word लिखा होगा उस पर या two words लिखे होंगे flash card पे, okay? तो आपने guess करना है कि वो behavior जो है वो ठीक है या वो wrong है, और अगर wrong है तो right behavior क्या होता है, ठीक है? Okay? So I'll flash certain behaviors. Just give me a minute. Okay, can you all see the first word, spoon fells? Can you all see the screen? Just show me a thumbs up if you can. Okay, Divyansh is giving me a thumbs up. Darsh is giving me a thumbs up. Right, thank you, Navya. Okay, अब ये सोचो अगर आप रेस्टोरेंट में गए हो खाने, ठीक है, और खाते खाते अगर आपके स्पून से आपके हैंड से स्पून गिर जाता है या फोक गिर जाता है तो आपको क्या करना चाहिए? What will you do? Who would like to guess? Okay, Harshit, unmute. Yes, ma'am. Yeah, so what will you do? Ma'am, I change his fork. You'll change the fork. But jo gir gaya hai, uska kya karoge? Ma'am, usse hum wapis de denge. Aap niche se uthaoge? Yes, ma'am. बट अगर आप नीचे से उठाओगे, लेट्स से वहां पर तो और लोग भी आपके साथ बैठे हैं, राइट, और किसी के फीट के पास है तो वो डिस्टर्ब नहीं होंगे. यस मैम. सो डू यू थिंक कि हमें उठाना चाहिए? नो मैम. नो. सो ऑलवेज रिमेम्बर पीपल, आप खा रहे हो, अगर आपके हाथ से कटलरी गिर जाती है या कुछ भी गिर जाता है आप उठाओगे नहीं, ठीक है? यू विल आस्क फॉर द न्यू वन. तो आप वेटर को बुलाकर पूछ सकते हो, कैन यू प्लीज गेट मी अनदर स्पून और कैन यू प्लीज गेट मी अनदर फोक. ओके, तो आप ऐसे उनसे बात करोगे. एंड अपार्ट फ्रॉम दिट आप उन्हें सॉरी भी बोल सकते हो, क्योंकि आपसे बाय मिस्टेक गिर गया ना, तो आप उन्हें बोल सकते हो दैट सॉरी माय स्पून फॉल डाउन बाय मिस्टेक, कैन यू प्लीज गेट मी न्यू स्पून, कैन यू प्लीज गेट मी अनदर फोक, राइट? So you can be courteous to the person by saying sorry, क्योंकि आप नीचे उठा नहीं सकते. Had it been your home, आप उठा लेते, right? But बाहर हम अगर खाने गए हैं तो हम गेस्ट के साथ गए हैं या कोई नेक्स्ट टेबल पर है और हमारा स्पून थोड़ा सा दूर गिर गया है, so it will not look nice, no? You can get up and pick it up. So which is why we say sorry and then we ask for the another one. Okay? Now let's look at the next one. The next one is your elbow. So your elbow, where it should be, आपके elbow कहाँ होना चाहिए जब आप खाने का wait कर रहे हो या जब आप खाना खा रहे हो, कहाँ होना चाहिए? Divyansh, please unmute. Yes, ma'am. Yes, Divyansh, where your elbow should be while you're waiting? Table के नीचे. Right, it should be on your laps.
या फिर आप ऐसे कर भी क्रॉस आर्म्स भी बैठ सकते हो, बट आप कभी भी एल्बोज ऐसे पॉइंटिंग कर टेबल पर नहीं रखोगे, राइट? इट लुक्स वेरी बैड, राइट? दिव्यांश, योर आंसर वाज करेक्ट. दिया, यू मे म्यूट योरसेल्फ. ओके, नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. नाउ लेट्स से आप खाना खा रहे थे और आपका खाना फिनिश हो गया, यू डोंट वॉन्ट टू टेक एनी मोर सर्विंग. सो इन दैट केस वॉट विल यू डू? अब आपका खाना तो खत्म हो गया, अब आप वेटर को कैसे कहोगे कि आप मेरा प्लेट क्लियर कर दो, मैंने खा लिया है. व्हाट विल यू डू अनिका? मैम, अगर हम होटल में होंगे तो हम वेटर को बुलाएंगे और कहेंगे, Excuse me, my lunch is finished. Please, you can keep them. तो क्या आप मेरी प्लेट ले जा सकते हैं? और अगर हम घर पे होंगे तो फिर अगर हमारा खाना फिनिश हो जाता है तो हमें एक्सक्यूज भी कहकर फिर वहां से उठना चाहिए और खुद रख के आना चाहिए. Very true. जब हमारा घर पे फिनिश होता है तो हमें एक्सक्यूज में बोलना चाहिए. बट अनिका, मेरे को एक क्वेश्चन और पूछना है कि आप वेटर को कैसे बुलाओगे? हम किसी बड़े को कह सकते हैं, जैसा हमारे साथ अगर कोई बड़ा बैठा होगा तो हम उसे कह सकते हैं, प्लीज यू कैन ना कम मैं ए वेटर, तो वो वेटर को बुला देगा. ओके, बट देन आप ये सोचो कि अब आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो सबने, जब आप रेस्टोरेंट में खा रहे होते हो तो जो वेटर आपको खाना सर्व कर रहे हैं वो और टेबल्स पे भी सर्व कर रहे होते हैं, यस और नो? सो मे बी जब आपका फूड फिनिश हो गया है वो आपसे थोड़ा सा दूर है, राइट? तो अब आप किसी को ऐसे हे हेलो हेलो ऐसे करके तो नहीं बुलाओगे ना, इट लुक सो डर्टी. सो यू नो वॉट, देर इज अ वे. हम अपनी कटलरी कैसे प्लेट में रखते हैं ना, उससे वेटर को पता चल जाता है कि हमारा खाना फिनिश हो गया है या नहीं. डू यू नो दैट? सो अब अगर वेटर दूर भी है तो उसे प्लेट में कटलरी रखी हुई दिख जाएगी ना कि आपका फिनिश हो चुका है, तो आपने कटलरी कैसे रखी है प्लेट में, यस और नो? तो अब आप उसको हे हेलो हाय करके तो नहीं बुलाना पड़ेगा ना, या भैया भैया इधर आ जाइए, ऐसे भी नहीं करना पड़ेगा. कितना बैड लगेगा, सब लोग वहां बैठे और हम ऐसे बोल रहे हैं, राइट? सो यू वॉन्ट टू नो व्हाट द वे इज, आई विल जस्ट शो यू. ओके, सो कैन यू सी व्हाट्स योर प्लेट, व्हाट योर प्लेट सिग्नल्स? अब आपके हैंड में नाइफ एंड फोक है, राइट? तो अगर आपने नाइफ और फोक को ऐसे स्लांट लाइन में खड़ा किया दोनों, ठीक है, तो इट मींस कि आप रुके हुए हो बट अभी आप खा रहे हो. तो फोक भी देखिए स्लांट है और नाइफ भी स्लांट है. नाइफ राइट हैंड में थी, फोक लेफ्ट हैंड में थी. या अगर आप स्पून से खा रहे हो तो स्पून लेफ्ट हैंड में थी और नाइफ राइट हैंड में थी, राइट? तो आपने उसको स्लांट करके रखना है. अगर आपको दूसरी प्लेट चाहिए, कभी कभी होता है ना कि हमारी प्लेट डर्टी हो जाती है और हमें और लेना है तो हमें एक न्यू प्लेट चाहिए, होता है ना ऐसे, तो आप क्या करोगे, आप नाइफ को पहले स्लीप पोजिशन में खड़ा करो रखोगे एंड योर फोक विल बी इन द स्टैंड पोजिशन, ठीक है? तो आप ऐसे परपेंडिकुलर बना के रखोगे, नाइफ स्लीप एंड फोक स्टैंड पोजिशन. अब अभी आप खा रहे हो, अब आप दो तरीके से रख सकते हो, राइट? टिल्ट करना है, आपको याद है ना कि हम अभी खा रहे हैं बट हमने थोड़ा सा वेट किया है बीच में, तो हम ऐसे स्लांट लाइन में रख रहे थे फोक एंड नाइफ को, तो आप उसको क्रॉस भी बना सकते हो या आप उसको सिर्फ टिल्ट भी कर सकते हो. और जब आपका खाना फिनिश हो जाता है तब आप फोक और नाइफ दोनों को स्टैंड लाइन में खड़ा करते हो एक साथ. सो फोक आपकी लेफ्ट साइड पर आती है, नाइफ आपकी राइट साइड पर आती है. आप उन दोनों को जब ऐसे सीधा करके खड़ा करते हो, इट मींस आपने खाना फिनिश कर लिया है, तो वेटर दूर से देख लेगा ना कि आपने कैसे नाइफ फोक रखा है या कैसे नाइफ एंड स्पून रखा है. उससे उसको आइडेंटिफिकेशन हो जाता है कि आप अभी खा रहे हो या आपको सेकंड प्लेट चाहिए या आपका खाना फिनिश हो चुका है. ओके, सो लेट्स क्विकली रिपीट वंस अगेन. अभी आप खा रहे हो और थोड़ा सा वेट कर रहे हो, तो आप उसको क्रॉस बना के रख सकते हो एक्स की तरह या फिर स्लांट वे. ओके, दोनों तरीके से.
और जब आपका जब आपको न्यू प्लेट चाहिए तो आप नाइफ को स्लिक कर रहे हो और फोक को स्टैंड पोजिशन पे रख रहे हो, और जब आपका खाना फिनिश हो गया तो नाइफ एंड फोक दोनों को आप एक साथ स्टैंड पोजिशन पे रख रहे हो. ओके, सो दैट इज हाउ द वेटर गेट्स टू नो. नाउ नेक्स्ट इज फिंगर बोल. व्हाट इज फिंगर बोल? एनीवन नोज इट? अक्षित प्लीज अनम्यूट. Yes, ma'am. Finger bowl, do you know what it is? Kabhi aapne name suna hai finger bowl? No. No? Okay. No worries. Aapne, anyone who has heard about it? Okay, Sanket. Please unmute. संकेत फिंगर बोल क्या होता है? मैम आपके बाद नहीं आ रही थी. माय वॉइस इज ऑडिबल डियर. व्हाट इज फिंगर बोल? फिंगर बोल मैम. हाँ जी मैम, पता नहीं. ओके, आप सबने नोटिस किया है जब आपका रेस्टोरेंट में खाना फिनिश हो जाता है तो कुछ रेस्टोरेंट्स में जब वो प्लेट ले जाते हैं और बिल लाने से पहले दे गेट यू समथिंग, दे गेट यू ल्यूक वार्म वाटर, राइट, एंड दे उसमें लेमन का स्लाइस होता है, दैट इज कॉल्ड एज फिंगर बोल. अब क्या लगता है आपको उसका क्या पर्पस होगा? फिंगर बोल का क्या पर्पस होगा? वो जो ल्यूक वार्म वाटर आया है और उसमें लेमन का स्लाइस है, व्हाट इज द पर्पस ऑफ इट? संस्कृति प्लीज अनम्यूट. राइट, वेरी ट्रू. सो इट्स फॉर वॉशिंग योर हैंड्स. ओके, सो जब वो आए कभी तो प्लीज ये मत कहना लेमन सूप, इट इज नॉट लेमन सूप. Okay, it is basically for cleaning your hands. So you take the lemon and you rub it over your fingertips and your nails and you clean your hands in the lukewarm water. Okay, the lemon has come because lemon jo hai wo jaise yellow color hota hai food mein haldi ki wajah se, wo hamare na fingers aur nails pe aa jata hai. So lemon wo color aane nahi deta. That's the purpose for giving you the lemon. Okay, so it's kept there, which is why. So finger bowl is for cleaning purpose. It's lukewarm water with a slice of lemon. Now we move on to the last. Last one is making faces. आप में से कितने लोगों ने ऐसा किया है जब मम्मा पापा उसी रेस्टोरेंट पे दोबारा ले जाते हैं या वही मील बार बार मंगवाते हैं, आपको कुछ और खाने का मन है तो हम फेस बनाते रहते हैं ऐसे, या खाना नहीं आया जब तक खाने का हम वेट कर रहे हैं तो हम फेस बना रहे हैं, राइट अनिका? यू मेकिंग इट राइट. सो किसने लोगों ने बनाया है? ओके, सफा इज ऑल्सो मेकिंग, पूर्वी इज रेजिंग हैंड. ऑलराइट, सो सफा वुड यू वेट, यू जस्ट. ओके, वर्षा इज रेजिंग हैंड, राइट, सो मेनी मेनी पीपल. ओके, चारू अनम्यूट. Yes, ma'am. Yeah. So, आपने फेस बनाया है? Yes, ma'am. कैसा लगता है जो फेस बनाया हुआ? मैं आपके सामने ऐसे फेस बना के बैठ जाऊँ, आपको कैसा लगेगा? मैम गंदा. क्यों? आप भी तो बनाते हो. Right. It does not look nice जब हम ऐसे फेस बना के बैठते हैं कहीं. So always remember. ठीक है, मम्मा पापा आर कंसर्न्ड अबाउट योर हेल्थ, इसलिए शायद वो आपको जंक नहीं खाने दे रहे, या उस रेस्टोरेंट में हो सकता है वही फूड अच्छा हो, राइट, या जहाँ वो आपको लेके गए हैं दैट्स अ गुड एंड अ नीट एंड अ हाइजीनिक प्लेस, व्हिच इज व्हाई दे टेक यू देयर मोर ऑफन. सो ऑलवेज रिमेम्बर कि जब आप उनके साथ खाने जा रहे हो आपका पर्पस क्या है? खाना खाना है या मेमोरीज बनाना है, अपना सोशल हेल्थ स्ट्रॉन्ग करना है? सोशल हेल्थ स्ट्रॉन्ग करना है ना, उनके साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाना है. तो अगर हम फेस बनाएंगे ऐसे सैड डिप्रेस्ड होकर उनको दिखाएंगे तो फिर उन्हें नहीं अच्छा लगेगा, सो योर बॉन्ड विल नॉट गेट फॉर्म्ड, राइट. सो लेट्स क्विकली ब्रश अप थ्रू व्हाट आर द डाइनिंग एटिकेट्स दैट वी शुड बी फॉलोइंग.
फर्स्ट वन, डोंट क्रिएट फस, मुझे ये नहीं खाना, मुझे यहाँ नहीं जाना, मुझे ये नहीं करना. रिमेंबर द बिग ऑब्जेक्टिव इज टू क्रिएट, टू हैव अ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड विद योर पेरेंट्स एंड टू हैव सोशल हेल्थ टू क्रिएट मेमोरीज. ओके, तो नेवर रिफ्यूज देम एंड नेवर मेक योर फेसेस ऑल्सो ओवर इट कि आपने ये क्यों ऑर्डर कर दिया, हम यहीं पर क्यों आते हैं, मुझे नहीं जाना यहाँ पर, ये जगह नहीं जाना मुझे. डोंट डू दैट. इंस्टेड गो विद देम एंड एंजॉय विद देम, टॉक टू देम. Okay, have fun with them at that time. So now, let's say, अगर आपसे बेटर पूछता है कि खाना कैसा था, ठीक है, और आपको ठीक लगा, बहुत टेस्टी नहीं लगा, तो आप उसको तब भी बोलो that it was fantastic and thanks for asking, right? Because उससे क्या होगा, जब आप उन्हें बोलोगे कि खाना अच्छा था, तो उन्हें अच्छा लगेगा सुन के, right? So उन्हें जब अच्छा लगेगा, they'll smile, so you will also smile, right? So when you spread happiness, it comes back. अगर आप किसी को happiness दोगे तो आपको भी happy होगा, right? So try to make people happy. तो अगर आपको खाना ठीक लगा, बहुत अच्छा नहीं लगा, still you say sir, food was really good and thank you for asking. Okay? दूसरी चीज जो हम एक mistake बहुत ज्यादा करते हैं restaurant में, हम अपनी chair को ऐसे back and forth करते हैं, rock and roll करते हैं chair को. Never do that. Imagine if you will fall down, how bad it will look. Right? So never roll your chair back and forth. Another thing, जब आप बेटर से कुछ चाहते हैं, for example, अगर आपकी कटलरी गिर गई, you wanted him or her to get you another one, तो आपने observe किया होगा कि जितने भी waiters होते हैं restaurants में, उनके right side पर shoulder के नीचे उनका name tag होता है. Have you ever seen on right side their name tag? So always address them by name. अब आपको कैसा लगेगा ना, मैं आपको कहूंगी hey इधर आना, hey सुन रहे हो आप, नहीं अच्छा लगेगा ना, तो उन्हें भी नहीं अच्छा लगेगा. बट इफ आई से यशस्वी, व्हाट आर यू डूइंग यशस्वी, प्लीज कम हियर यशस्वी, कैन यू प्लीज गेट मी दिस, सो यू विल लाइक इट, राइट? सो एवरीवन लाइक्स टू बी कॉल्ड बाय देयर नेम्स. तो आप उनको मिस्टर एंड यू कैन नेम द पर्सन नेम टैग से एंड देन यू आस्क देम फॉर समथिंग. ओके, और उनको थैंक यू भी करिए फिर उनके सर्विस के बाद. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग जो हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था कि हम दाल, कर्ड, करी, ये सब तो स्पून से खा सकते हैं, बट जो सॉलिड चीजें हैं जैसे राइस हो गया, पास्ता हो गया, नूडल्स हो गया, ब्राउनीज हो गया, इन सब के लिए हमने फोक यूज करना है. ओके, एंड फिंगर बोल वी ऑल नो इट्स फॉर क्लीनिंग, सो रिमेंबर इट्स फॉर क्लीनिंग. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग, डोंट एवर लीव थिंग्स ऑन योर प्लेट. ओके, मेक द बेस्ट एफर्ट टू फिनिश. अब आप बड़े हो गए हो, आपको पता है आपको कितनी भूख है, आप कम लो पहले, ठीक है, फिर आपको लगता है फिर आप दोबारा से और ले सकते हो. बट अगर आप पहले ही बहुत सारा ले लोगे और खाओगे नहीं, सो देन द फूड विल बी वेस्टेड. ओके, सो आर वी ऑल क्लियर अबाउट द डाइनिंग एटिकेट्स वी शुड फॉलो इन द रेस्टोरेंट? कैन आई सी थम्स अप इफ यू ऑल आर अवेयर एंड यू विल ट्राई टू invite them, right? Thank you. So Vihan is there, Sudhan, Yashasvi, okay, Shaurya, great. And remember those three magical words, thank you, may I, and please. Wo aapne ghar pe bhi follow karna hai, bahar bhi follow karna hai. Okay, now we move on to a bit serious topic. Have you ever observed, jab aap kisi shaadi pe jaate ho, wahan pe kitna sara khana hota hai, hai na? बहुत सारे तरीके के स्वीट डिशेस होंगे, बहुत सारे वेजिटेबल्स एंड दाल होंगे, बहुत तरीके का रोटी होगा, राइस होगा, और अब तो स्नैक्स भी इतने सारे होते हैं, है ना? आपको लगता है जितने वहां गेस्ट हैं वो सब खाना खा जाते होंगे, सब फिनिश हो जाता होगा? टाइप वाई इन द चैट बॉक्स, यस, एंड एन फॉर नो इन द चैट बॉक्स. सारा फिनिश हो जाता होगा खाना? अगर आपको लगता है हाँ तो टाइप यस, अगर लगता है नहीं तो टाइप नो इन द चैट. आई डोंट सी रिस्पॉन्सेस कमिंग. आर यू गाइस टाइपिंग? ओके, डू वन थिंग, इफ यू थिंक इट्स ओके, नव्या सेज नो, राइट? अगर आपको लगता है कि खाना फिनिश हो जाता है, देन गिव मी अ थम्स अप. अगर नहीं होता, देन गिव मी अ थम्स डाउन. ओके, सारा फिनिश हो जाता होगा? आपको पता है वो इतना सारा खाना होता है ना कि वो कभी फिनिश नहीं होता.
जब आप शादी पे जाते हो क्या आप सारी चीजें खाते हो, सारे स्नैक्स, सारे तरीके की रोटी, सारी दाल एंड वेजिटेबल? नहीं, तो ऐसे ही और लोग खाएंगे कोई सारी चीजें? आप वहां पे वही खाते हो ना जो आपको अच्छा लगता है खाना, वो लोग भी वही करेंगे। तो सोचो कितना सारा खाना है और सब तो नहीं खा रहे। और आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि जो प्लेट में अगर वो जितना खाना ले रहे हैं वो सारा खा लेते हैं ट्रैश बिन में रखने से पहले, या प्लेट में खाना होता है पड़ा हुआ? अगर होता है तो शो मी अ थम्स अप, नहीं होता तो गिव मी अ थम्स डाउन। ओके, अनिका इज गिविंग मी अ थम्स अप, विहान थम्स डाउन, हनी थम्स डाउन, वेल व्हाट आई हैव सीन की होता है, पूरी सेज थम्स अप, राइट, हिताक्षी सेज थम्स अप, नव्या सेज थम्स अप, राइट। सो यशस्वी सेज दिस थ्रो फूड इन द डस्टबिन, राइट, वेरी ट्रू। सो इतना सारा खाना है, एक तो हम सब कुछ खा भी नहीं रहे और ऊपर से जो हम प्लेट में ले रहे हैं वो भी हम ट्रैश में थ्रो कर देते हैं, राइट? नाउ व्हाट डू यू थिंक आर वी डूइंग, हम क्या कर रहे हैं फूड को, ये व्हाट आर वी डूइंग टू द फूड? काव्या अनम्यूट, वी आर वेस्टिंग द फूड, एब्सोल्युटली वी आर कंप्लीटली वेस्टिंग द फूड। So when we are wasting the food, definitely it's going to affect us, right? Think about the people who don't have food. वो खाना उनको जा सकता था ना, instead of wasting it, then we are wasting. So अब हम क्या करेंगे? अब हम थोड़ा सा smart तरीका करेंगे. We'll become smart thinkers, okay? And we will try to see कि क्या reason है food wastage बढ़ाने का और कैसे हम फूड वेस्टेज को कम कर सकते हैं, ठीक है? तो हम ये एक एक्टिविटी करेंगे अभी, जिसके लिए आपको शीट चाहिए और आपको अपने स्केच कलर्स या कलर पेन्स जिससे भी आपको लिखना है लिखिएगा। अवॉइड पेंसिल बिकॉज पेंसिल स्क्रीन पे विजिबल नहीं होता, सो आई कांट सी इट। ओके, सो गेट अ शीट फॉर योर सेल्फ एंड गेट कलर्स ऑफ पेन्स व्हाटएवर यू हैव अवेलेबल विद यू। And in the meanwhile, I'll share my screen. Can you all see the screen? Okay, are we all ready with the sheet? Just show me a thumbs up. Navya Purvi, is the screen visible to you guys?
ओके फाइन. अब आपने स्क्रीन में देख रहे हैं कि मैंने 3 बॉक्सेस बनाया. फाइन पूर्वी, थैंक यू, आई हैव सीन इट. ओके, सो यू हैव सीन कि मैंने 3 बॉक्सेस बनाए हैं. 1 बॉक्स सेज फूड वेस्टेज सेंटर में. उसके लेफ्ट साइड पर आप लिखोगे कि हम ऐसा क्या करते हैं जिस वजह से फूड वेस्टेज ज्यादा हो, और उसके राइट साइड वाले बॉक्स में आप लिखोगे कि हम ऐसा क्या करते हैं जिससे हमारी फूड वेस्टेज कम हो जाए. ओके, नाउ फॉर एग्जांपल, फूड वेस्टेज कैसे इंक्रीज होगी? लेट्स से इफ आई टेक एक्स्ट्रा सर्विंग. ओके, तो अगर मैं एक्स्ट्रा सर्विंग ले रही हूँ या मैं मोर फूड ले रही हूँ, लेट्स ट्राई दैट, मोर फूड इन प्लेट. Than required. तो अगर मैं अपनी प्लेट में जितना मुझे चाहिए उससे ज्यादा खाना ले रही हूँ तो मैं डेफिनेटली फूड को वेस्ट करूंगी, राइट? और मैं कैसे उसे डिक्रीज कर सकती हूँ? By taking less amount of food. Less नहीं, required कर दो, required. जितना आपको चाहिए उतना ही. और क्या कर सकते हैं हम? हम किसी को खाना देंगे अगर, इफ वी विल शेयर द फूड, और इफ वी विल गिव द फूड टू द पुअर पीपल, देन वी आर डिक्रीजिंग फूड वेस्टेज, राइट? अगर हम फूड को एक्सपायर नहीं होने देते तो हम उसकी वेस्टेज डिक्रीज करते हैं. और अगर हम न्यू पैकेट यूज करते हैं और पुराने को पहले नहीं उठाते, वो फूड एक्सपायर हो गया, तो एक्सपायर होने से फूड वेस्टेज बढ़ जाती है, राइट? अगर हम थॉटफुली नहीं लाते कोई चीज, लेट्स से मुझे चिप्स, बनाना चिप्स नहीं पसंद, मैं तब भी ले आऊं और मैं खाऊं ना, वो पड़े पड़े एक्सपायर हो जाएंगे. सो द फूड वेस्टेज, सो आई एम गेटिंग थिंग्स विच आई डोंट इवन वांट टू कंज्यूम. सो सोचो और क्या क्या हम ऐसा करते हैं जिसकी वजह से फूड वेस्टेज बढ़ जाती है या जिससे फूड वेस्टेज कम हो सकती है. थिंक फॉर द बिहेवियर्स, वंस यू आर थ्रू यू मे शेयर. यस अनिका. अगर हमें कोई चीज पसंद नहीं है या फिर हम उसे उस चीज को खाना नहीं चाहते तो हमें वो लेनी नहीं चाहिए. अगर कोई कहता भी है हमें कि कोई अगर हमसे कहता है कि मैं खाऊंगा ये चीज, तुम अपनी प्लेट में रख दो, तो और अगर वो अगर हमने रख दिया वो बाद में नहीं खाता तो हमें कहना चाहिए कि हमें कि आप अपनी चीज यहीं से ले लीजिए और खा लीजिएगा, क्योंकि ये पड़े पड़े एक्सपायर हो सकती है, राइट? खराब हो सकती है, अगर खुद है तो खराब भी हो सकती है ना, वो तो 1-2 डेज में खराब हो जाती है. राइट, तो अनिका आपने 2 पॉइंट्स बोले, एक जो चीज आप नहीं खाते वो नहीं लो, तो इससे. और सिमिलरली किसी ने अगर कुछ कहा है मैं खाऊंगा तो हम उसे कह रहे हैं प्लीज फिनिश इट, तो इससे भी हम फूड वेस्टेज डिक्रीज कर रहे हैं, राइट? ग्रेट, तो आप ये 2 पॉइंट्स लिख सकते हैं, आपने ठीक बताए हैं. सो वंस यू आर डन यू मे शेयर योर वर्क. यशस्वी, आर यू थ्रू? आपका हो गया? शो मी थम्स अप इफ योर वर्क इज डन. यशस्वी, नॉट डन. संकेत, मैम लिखना है. हाँ जी, आपने लिखना है, सोचना है कि किन किन रीजन से फूड वेस्टेज हो सकती है ज्यादा और किन से कम. तो आप क्या एक्शन करते हो जिससे फूड वेस्टेज इंक्रीज हो जाती है, और क्या एक्शन करते हो जिससे डिक्रीज होती है. ओके, हमें किसमें लिखना है? यू टेल मी वेयर शुड यू राइट. बताओ कहाँ लिखना चाहिए. सॉरी, बुक में लिखना है. बेटा बुक में तो है ही नहीं ना ये, तो आप इट मींस कि एक शीट पे करोगे या रफ नोटबुक पे. बुक में होता तो आई वुड हैव टोल्ड यू द पेज नंबर.
Urvi, you're through. मैम हम कह रहे हैं ये अभी क्लास में ही करना है या फिर इसे हमें होमवर्क में करके सेंड करना है. No, you have to do it right now. Okay, मैम. Sanskriti, you want to say something? Yeah, please share. Right, तो हम वो खा नहीं पाते तो waste हो जाता है. Very true. Right, हमें जितना खाना है उतना ही लेना चाहिए. Very true, Sanskriti. It will be great, Sanskriti, if you can turn on your video also, dear. Yes, Akshit. Excuse me, ma'am. Yes, अगर हम किसी से plate share कर रहे हो तो हमें उससे पूछ कर ही खाना डालना चाहिए कि वो क्या खाएगा. राइट उससे हम फूड वेस्टेज डिक्रीज कर सकते हैं. राइट, वेरी ट्रू अक्षित, इट्स अ गुड पॉइंट. सो व्हेन यू आर शेयरिंग द प्लेट विद समबडी डेफिनेटली यू शुड ऐड व्हाट यू विल ईट एंड व्हाट द अदर पर्सन कैन आल्सो ईट. दिस बाय दिस वे यू कैन डेफिनेटली डिक्रीज फूड वेस्टेज. अनिका मैम, कुछ लोग ऐसे होते हैं क्यों उनसे बोला नहीं जाता, बोलते नहीं है कोई कि मेरे साथ खाना शेयर करो, फिर भी वो कुछ लोगों के साथ खाना शेयर कर लेते हैं, बहुत सारा भर लेता है वो. उसके बाद अगर वो मना कर देता है खाने के लिए तो उनका भी खाना वेस्टेज जाता है. तो हमें ऐसा भी नहीं करना चाहिए. राइट, सो इसका मतलब जब हम बहुत ज्यादा खाना ले रहे हैं एंड वी आर नॉट इवन कंज्यूमिंग, सो व्हेन वी डोंट कंज्यूम द फूड we have taken, we are wasting it, right? तो हम food wastage increase कर रहे हैं उससे. Okay, Anika. Yes, honey. Excuse me, ma'am. हम कहते हैं कि हमने एक food order किया waiter से, तो वो उसने हमें लाकर दे दिया. फिर हमने वो फिनिश नहीं किया, आधा ही छोड़ते, फिर हम दूसरा भी फूड मंगाएंगे. ये भी रॉन्ग ही है क्योंकि हम पहले उसे खाएंगे फिर दूसरा फूड मंगवाएंगे वेटर से. Right. You can also do one thing, honey. I generally do this since my child is small. अगर वो पूरा नहीं खा पाता, what we do is we ask the waiter to pack it. So we pack it and next day in the morning we eat it. So that way is also we reduce the wastage. So आप pack करवा सकते हो जो आपकी plate में है and then you can carry it and consume it next day or in the night अगर आप afternoon में गए हैं तो. By this you can decrease the wastage. Okay. Yeah. Okay, Ali Ahmed. मैम जैसे बहुत बार होते हैं मैम, हम बोलते हैं हमें इतना खाना दे दो, फिर हम मैम खा नहीं पाते तो मैम हम बोल देते हैं हम बाद में खा लेंगे, फिर मैम हम कई थ्रो कर देते हैं. राइट, सो थ्रोइंग द फूड इज अगेन इंक्रीजिंग द वेस्टेज. राइट, एनीवन एल्स हु वांट्स टू शेयर? समृद्धि, वुड यू लाइक टू शेयर अ पॉइंट? आपने जो लिखा हो. समृद्धि अनम्यूट बेटा, आई ऑलरेडी सेंट यू द प्रॉम्प्ट. या हैव यू रिटन समथिंग?
मैम यस या शेयर मैम जो हम ज्यादा खाना ले लेते हैं तो फिर हमें उसे थ्रो नहीं करना चाहिए या हमें वो शेयर करना चाहिए राइट तो शेयर करने से हम वेस्टेज नहीं कर रहे थ्रो नहीं करने से डेफिनेटली हम वेस्टेज डिक्रीज कर रहे हैं और बेटर है कि हम ज्यादा खाना लेने के बजाय कम ही लें ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए राइट राइट यू मे म्यूट भवनीश प्लीज अनम्यूट यस मैम Yeah, would you like to share a point? कैसे हम increase या decrease कर सकते हैं food wastage किसी भी चीज के लिए आप बता सकते हो Excuse me, ma'am, अगर हमने ज्यादा खाना ले लिया और हमने वो नहीं खाया तो हमें किसी के साथ share करना चाहिए Right, हमें share करना चाहिए और अगर उन्होंने नहीं लिया है तो फिर उसे वहीं पर ही वापस से रख देना चाहिए तो आप अपनी प्लेट से खाना कैसे रखोगे वहां पर वापस तो वेस्ट हो गया ना आप खाओगे किसी भी प्लेट का खाना ऐसे नहीं खाओगे ना तो बेटर वे क्या रहेगा कम ले लो है ना ओके आनिया वुड यू प्लीज अनम्यूट आनिया 3C Yes, ma'am. What can you do? Or what, by what we can increase? We do some food for eating. Sorry? We should some food for eating. Okay, we should take some food for eating. Definitely. And people, another important thing. हमें फूड सिर्फ खाने में वेस्ट नहीं करते हम अगर उसे ठीक से स्टोर नहीं करेंगे तो भी वो वेस्ट हो रहा है फॉर एग्जाम्पल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स मिल्क हमें पता है हमें रेफ्रिजरेटर में रखना चाहिए अगर हम बाहर रखेंगे तो वो खराब हो जाएगा तो हमने उसको ठीक से स्टोर नहीं किया सो फूड वेस्टेज इंक्रीज हो गई और अगर हम ठीक से स्टोर करते हैं तो फूड वेस्टेज डिक्रीज हो जाती है राइट So even this contributes to food wastage. सिर्फ खाने के context में food wastage नहीं होता हमारे और भी actions होते हैं Similarly, अब आपके पास biscuit के packet पहले के थे but पापा new packet लाए तो आपने पहले new वाला खोल दिया अब दूसरा वाला तो रह गया उसकी अगर expiry आ गई तो food waste हो गया Right? Similarly, अगर हमारे food को हमने ठीक से pack करके नहीं रखा तो कई बार होता है ना उसमें insects चले जाते हैं So, या rodents आ जाते हैं तो तब भी हमारा फूड वेस्ट हो जाता है अगर हम ठीक से स्टोर नहीं कर रहे सो फूड वेस्टेज इज ऑल दोस प्रैक्टिसेस कि हम कैसे फूड को कंज्यूम कर रहे हैं कैसे उसकी वेस्टेज हो रही है हम ठीक से खा रहे हैं उसको या नहीं खा रहे या फिर हम उसको कैसे स्टोर कर रहे हैं या कैसे हम यूटिलाइज कर रहे हैं तो हर तरीके से हो सकती है ओके सो विद दिस वी कम टू एन एंड ऑफ द सेशन एंड वी विल मीट नेक्स्ट So till then, enjoy your day and have a wonderful day. Okay? Bye. Bye, everyone. Have a good day, ma'am. Thank you, you too. Have a good day, ma'am. Bye-bye. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Have a good day.